Namaste and welcome to this exciting episode of Satology Debunking Mythology. Satology means science of truth or study of truth. Opposite to that is mythology, which means science or study of fake lie or imagination. Hindi mein satology ko satology bolenge. Satology sat dhatu se bana hai. उसको आप सत्योलॉजी नहीं कर सकते हैं, जो कोशिश करते हैं आप लोग, क्योंकि शब्द के ऊपर दूसरे शब्द नहीं बनते, धातु के ऊपर दूसरे शब्द बनते हैं. सो व्हेन वी से सत्योलॉजी मींस दैट इज सत्योलॉजी. तो अभी आज हमारे पास आपने झलक देखी ली हु इज जॉइनिंग अस, एंड ऑल्सो प्लीज डोंट यूज द वर्ड सत्योलॉजी for any other purpose other than Ramayan, Mahabharat of Vedic culture or ancient Bharatiya culture. आजकल मैंने Indic भी बोलना बंद कर दिया है, because Indic also has colonial connotations. So Indic भी नहीं बुलाइए. Vedic, सनातनी, सनातन धर्मी या फिर उसको आप हिंदू भी कल्चर बोल सकते हैं, या भारतीय. भारतीय is one of the best words to cover everybody, which includes other countries which are currently occupied. Bharat ke parts are occupied. So without delay, let us welcome Manoshi Sinha ji. Welcome to the show. Namaste. So aapka topic to mujhe title, this is a beautiful title, Echoes of the Ancients. So Huyen Sang ne kya dekha Bharat mein? वो कौन था और क्या देखा भारत में उसने? What did he see? Okay. First of all, I'd like to say my namaskar to all the listeners here, and I'd like to thank Aditya Satsangi, the Satology Channel, for inviting me to be a part of this session, where we shall be speaking about Echoes of the Ancients. That is my latest book, Vishwaguru Bharat, Echoes of the Ancients. And we shall be speaking from a chapter from that book, chapter 10. It is about ancient universities and gurukulams of India. There is a section on a conflict between two kings. One, a king of Assam called Bhaskara Varman, and another king of Kannauj called Harshavardhana. So both the kings, they came into conflict for Huyen Sang. So Huyen Sang कौन थे और वो भारत क्यों आए थे? Huyen Sang was a Chinese scholar and traveler, and he used to document all of the historical events of his times in his writings. He came to India to study at Nalanda University. So he came twice to study at Nalanda University. The second time he came in 643 CE. So, उस दौरान जब वो second time आए थे, he was already well versed in all of the subjects that Nalanda University taught. Besides, he studied in his own local universities. For higher education, he came to. I'll interrupt you a little bit. So, was Huyen Sang was he a emissary or ambassador of any king that time of China? No. He was a scholar and a traveler. He came independently on his own. Because nowadays Chinese are more infamous for spying, so everybody comes. Yes. Okay. But during those days, even China was it is only after Marxism came into the picture that the whole landscape, cultural, political landscape of China changed. Yeah. And the same thing applies with India also. In certain parts of the country, we have urban naxals, we have naxals, military naxals, and this communism is like termites eating into the cultural, economic, political aspects from deep within. So even in 643 CE, even in 643 CE, China was a very small territory on the side, on the corner. Yes. The Great Wall of China ke east mein, China was there. Only that much was China, or very small territory. Hmm. That's what I wanted to know, actually. Hmm, so even 643 CE, China was very small. Tibet is occupied. Yes. Lhasa was India.
Lhasa was a foreign country, was India. Yes. When they talk about Tibet and Greater Tibet, so entire 3/4 of the China was not China at that time also. Right? Okay, please continue. Yeah, sure. So, during those times, Nalanda University was a very famous university. This university attracted students from all across the world. And we have so many students from China, Tibet, from the Arabian part of the world and other regions as well. So you asked about Hyewon Sang. He came twice to India for literary pursuits. He studied twice at Nalanda University. So now you're telling the story about the fight between the two kings. Yes. What was that? Yeah. During those days, I'll go a little back. So during the Ramayana period, Raja Janak used to hold Shastrarth. That is, there is no term, exact term in English. There is one little bit near term, called debate, but we cannot call it debate as well. So there used to be discussions, we can say group discussions, we can say discussions on philosophy, on the various subjects, on knowledge, discussions on knowledge, and there used to be Shastrarth on that. So Mithila University during the time of the Ramayana period also held discussions, group discussions that used to hold Shastrarth, inviting scholars from all across Bharat. So that tradition started, tradition of these conclaves and conferences and all of this Shastrarth started from there. And after that, we have so many examples of such debates, such discussions, group discussions on knowledge going on in various parts of the country. So during the time when Hyewon Sang came to study at Nalanda University for the second time, it was 643 CE. So kings used to have scholars at their courts, and amongst the scholars, they used to hold all of this literary discussions, discussions on philosophy and various other subjects, and the kings used to invite scholars from all across the country, and likewise they also invited foreign scholars or scholars who are already renowned for their knowledge and wisdom. So during those times, Hyewon Sang, who had already traveled to various parts of the country, he was there at Nalanda University, and his fame had already spread far and wide across the country for his knowledge. And during those times, Chinese classics were also sought after in Indian kingdoms, at the courts of Indian kingdoms. And it so happened that during those times, kings wanting to invite scholars from certain universities needed to take the permission of the authorities, of the university authorities. So Shilabhadra was one of the teachers who had this authority of allowing scholars from the university to be invited at different courts of kings of different kingdoms. So this Raja Bhaskara Barman was then the ruler of Assam. Assam was then known as Kamrupa. Earlier times it was known as Prajjotishpur. And Bhaskara Barman belonged to the dynasty of Bhama. He was from the Bhama dynasty, which is later known as the Varman dynasty. We all know about Narakasura from the Bhama dynasty during the Mahabharata times, where Krishna and Satyabhama went and they eliminated Narakasura because he was creating chaos in that particular part of Bharat. And his son, Narakasura's son, Bhagadatta, he took part in the Mahabharata war, siding with the Kauravas. So this Bhaskara Barman belonged to that dynasty, to that lineage. So he was a very learned man, Bhaskara Barman. He was a Saiva devotee. He was an ardent devotee of Shiva. But he had respect for all other branches of the Sanatana faith.
and he had scholars from all of these faiths. And when he heard about Heaven Sang having been studying during that time for the second time at Nalanda University, he sent a letter along with a messenger to Nalanda University, to Sila Bhadra, seeking permission for him to invite Heaven Sang to his court. Then Sila Bhadra replied, he rejected the offer, he refused, saying that Heaven Sang had already been invited by Raja Harshavardhana from the Pushyavati dynasty at Kannauj. So after a few days, Bhaskara Varman, he sent another letter with a messenger, again asking for Heaven Sang. He sent the letter to Sila Bhadra at Nalanda University. And again the second time, his letter, his request was rejected. The third time, he wrote a very strict letter addressed to the university, to Sila Bhadra of Nalanda University, again seeking his request to send Heaven Sang. This time, Sila Bhadra agreed, because Heaven Sang was then at Kannauj, and the ruler Harshavardhana was on a military expedition to some neighboring kingdom. So Sila Bhadra thought that as the king was not there in the kingdom, then Heaven Sang could be sent to Assam. So he requested Heaven Sang to visit the court of Bhaskara Varman. So Heaven Sang obeyed him and he went to Assam. So he stayed there in Assam for 1 month. By that time, Harshavardhana, he returned to his kingdom. When he did not see Heaven Sang at his court, he got very enraged. He came to know that he was then at Assam. He immediately sent a letter with a messenger to the court of Raja Bhaskara Varman, requesting him to send Heaven Sang to his court immediately. But Bhaskara Varman did not agree to it. He said when his discussions with the scholars, local scholars, would be over, then he would be sent back to Kannauj, to the kingdom of the Pushyavati dynasty. So Bhaskara Varman wanted to read the Chinese classics, which he thought Heaven Sang would translate them to Sanskrit, because Bhaskara Varman was well versed in Sanskrit and he wanted all of those Chinese classics to be translated to Sanskrit. So he entrusted the task to Heaven Sang. Besides, he had many scholars in his court, so there were group discussions. There used to be Shastrarth with Heaven Sang at his court. So during those days, even going back to Nalanda University, there used to be 100 lectures every day, and there used to be equally 100 group discussions, 100 Shastrarth every day at the campus on the right subjects. And during those days, if the Shastra used to take place, even if it took place between scholars, the scholar who wins becomes the guru of the other scholars who gets defeated in the Shastra. So during those days, even seeking admission in Nalanda University was very tough. So they used to come and sit for the entrance exams. There used to be a Dwar Pandit in the main entrance. Once one enters the main gate, there are 8 halls, which are actually resting places for all the students who come for the entrance examination. The Dwar Pandit, he asks them questions. Then once they pass the test, they are allowed to go further inside and take admissions in the university. The minimum age to seek admission at Nalanda University was then 20 years. And one has to complete the primary, middle school and high school level before, and then they could seek admission in Nalanda University. So going back that, even Heaven Sang was a very accomplished scholar who got his degree from that university. So coming back to the conflict, the second time
this Raja Harshavardhana sent a messenger to Bhaskara Varman, this time with a very strict message that if he would not send Hiwansang to his court, he should send his head instead. Head. When this message reached Bhaskara Varman, he got very enraged. He immediately set out with a troop of 20,000 soldiers and 30,000 war boats. So he was all ready for a naval battle. So he came via the Brahmaputra and then the Ganga and reached the borders of Kannauj. And Harshavardhana, he did not want to enter into a conflict. Actually, he wrote that strict message. He did not even think that Bhaskara Varman would come to fight with him. He would come for a battle with him with a huge army. So Harshavardhana sued for peace, and both the kings became friends. So the battle did not take place. So what did Harshavardhana do then? Because he had already come with his army. So he held a conference, two conferences. Raja Harshavardhana, he first held a conference at Kannauj. That was a small conference where the whole of the city, they participated in the event, and the king of Assam, Bhaskara Varman, was honored at the event. Then after a few days, Raja Harshavardhana, he held another conference, conclave, at the confluence of Prayag. He set up camps on both sides of the river, and he invited kings of 18 kingdoms. He invited 18 kings to be part of that conference, to be part of that conclave. So when all of these 18 kings arrived, the whole conference started with a show of military power by the king of Assam, Bhaskara Varman, because he has his entire contingent with him, army contingent, including the war boats. So he displayed his military might in that conference. And then the conference took place. There, scholars from all of these 18 kingdoms, they came and took part in that conference under their respective kings. And the Shastrarth and the discussions, group discussions took place, and it continued for 75 long days. And that conference came to an end, and Bhaskara Varman went back to his kingdom. Later on, due to their friendly terms, later on Hiwansang again visited Assam, and he carried many manuscripts from Assam to China later on, and he was supposed to translate all of the Chinese classics to Sanskrit and send them back to Bhaskara Varman. But later we don't find any trace of that. Or maybe if he had translated that, maybe it is either under the ground buried, or if he had come to Nalanda University and stood there, the Nalanda University was the libraries of Nalanda University, including the entire university, was destroyed and burnt by Bakhtiar Khilji. And maybe those manuscripts, including all of those manuscripts of that university, were burnt. There used to be three multi-story libraries at Nalanda University, and there used to be 10,000 students at the time when Khilji attacked the university, and there were 2,000 teachers. He slaughtered, he committed a genocide of all the teachers and the students. Only few could escape alive. And he set fire to the three multi-story libraries. Later on, during excavations, the researchers, the excavators, found layers of ash denoting that the library that contained some thousands and lakhs of manuscripts must have burned for months together. And so that's the conflict, and that's how the conflict got solved. Actually, bahut sare logon ko, many people do not know that during Hiwansang's time, India had a very credible university system. People talk about Oxford University or Cambridge University. Any of these Western universities came much later. Most of these universities were created with the colonial loot of India.
Like the British should be called the grandest thieves of the world because of their colonial loot of India, and they built it. You know, many viewers may not know, United States was built on Indian money initially. Yale was a governor of Madras Presidency, and he's the one who donated 800 sterling pounds in those days. It was a huge sum, and that is just the initial money he put. And later on, he put more money from his income from the taxes of Madras province. So that's how he built a Yale University in US. Oxford, Cambridge became famous after the Indian scholars joined. And later on, they used the Indian scholars to create Brown Sahibs for India. And the Brown Sahib, we all know all the truth about M.K. Gandhi is out, that how he was a British stooge and how he did everything possible to deny self-governance. He did not even want independence from India, from Britain. And Nehru was also the same category. Only Subhash Chandra Bose, Veer Savarkar, and many of other leaders actually fought for India. Baki sab to, they were all colonized people. Acha, ek Hindi mein mujhe bataiye. Wo aap bata rahe the ki kis tarah se British logon ne loota aur bahar America mein wo university create ki, uske baad yahan ke jo bhi student scholars gaye the Cambridge aur wahan ja ke fir uski wajah se wo bahut famous ho gaye. To aur ek ye British logon ne jab पहली बार वो लोग आके कॉलोनाइजेशन शुरू किए थे, उस दौरान इन लोगों ने एक सर्वे किया था, बिकॉज दे फाउंड सो मेनी गुरुकुल्स, थाउजेंड्स एंड लैक्स ऑफ गुरुकुल्स ऑल अक्रॉस द कंट्री, और हर कोई भारतीय उस समय लिटरेट था, ऑलमोस्ट हर कोई भारतीय. तो ब्रिटिश लोगों को लगा कि ये क्या है, मतलब कैसे पॉसिबल है. तो इन लोगों ने एक सर्वे किया, और इस सर्वे में जो आज के दिन में ये सर्वे ये डॉक्यूमेंट अवेलेबल है इन द फॉर्म ऑफ अ बुक बाय धर्मपाल कॉल्ड द ब्यूटीफुल ट्री बाय धर्मपाल. इस किताब में वो सारा जो भी सर्वे हुए थे वो सारे इसमें डॉक्यूमेंटेड है. तो इसमें क्या है, उस दौरान उस सर्वे के दौरान लिटरेसी रेट जो थे भारत के वो ऑलमोस्ट 80-90% थे. आज के दिन में लिटरेसी रेट अगर काउंट करें बिकॉज ऑफ दोस ब्रिटिश पॉलिसीज जो एजुकेशन सिस्टम में इन लोगों ने लाए, तो लिटरेसी रेट हमारे बहुत कम हो गए. तो उस दौरान जब होल ऑफ यूरोप या ब्रिटेन का ही लिटरेसी रेट देखे तो इट वाज अराउंड 8-10%, और कंपेयर टू दैट भारत का ऑलमोस्ट 80-90% था. तो इन लोगों ने देखा सर्वे के जरिए कि ये पॉसिबल कैसे हुआ, क्योंकि उस दौरान ज्यादातर टेंपल प्रेमिसेस में गुरुकुल्स हुआ करते थे. तो अनेकों गुरुकुल जो थे, दिस गुरुकुल्स वर रन अंडर द पैट्रोनेजेस ऑफ द रिच एंड वेल्दी ट्रेडर्स एंड द रेस्पेक्टिव लोकल चीफ्स एंड किंगडम्स एंड द लोकलाइट्स. तो उस समय गुरुकुल्स फीस नहीं लिया करते थे स्टूडेंट से. तो जैसे कि नालंदा यूनिवर्सिटी, उसके पहले यूनिवर्सिटी रन करने के लिए स्टूडेंट से फीस नहीं लिया जाता था, लेकिन उस दौरान उस समय के राजाओं ने, वो वेल्दी ट्रेडर्स ने वह डोनेट किए थे विलेजेस जिसका रेवेन्यू यूज किया जाता था. तो 200 विलेजेस नालंदा यूनिवर्सिटी रन करने के लिए ग्रांटेड किया गया था ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम. ठीक उसी तरह हर कोई गुरुकुल हर क्षेत्र में हर जगह में ऑल अक्रॉस द कंट्री हर गुरुकुल को रन करने के लिए वहां के लोकल जो भी वेल्दी ट्रेडर्स थे, वहां के राजा थे, सब लोग को डोनेट किया करते थे. तो ब्रिटिश स्टॉप्ड ये जो डोनेशन सिस्टम जो भी था, पैट्रोनेज जो था, ब्रिटिश ने स्टॉप कर दिया. एज अ रिजल्ट ऑफ स्टॉपिंग द पैट्रोनेजेस वो गुरुकुल्स बहुत सारे बंद हो गए, और पर्पसफुली ब्रिटिश लोगों ने बहुत सारे गुरुकुल्स वो लोग बंद कर दिए. और उसके बाद थोड़े दिन बाद ये लोग दे इंट्रोड्यूस्ड दैट इंग्लिश एजुकेशनल सिस्टम, कन्वेंट एजुकेशन सिस्टम शुरू कर दिया. फिर उसके धीरे धीरे जो भी कन्वेंट एजुकेशन के जरिए और भी मिशनरी एक्टिविटीज के जरिए और इंग्लिश मीडियम एजुकेशन के जरिए वो फिर कॉलोनाइज करना और शुरू कर दिया ब्रेन्स जो इन भारतीय ब्रेन्स को. तो जो हमारा एक धरोहर था, हमारा जो भी प्राचीन जो भी हमारा हर कोई सब्जेक्ट की बातें करे, जो पूरा देयर वाज यूज्ड टू बी अ ट्रेजर हाउस ऑफ दिस नॉलेज इन द फॉर्म ऑफ मैन्युस्क्रिप्ट्स, दिस वर ऑल डिस्ट्रॉयड बाय द मुस्लिम इन्वेडर्स एंड ऑल्सो मेनी ऑफ दिस हैव बीन स्मगल्ड आउट ऑफ आवर कंट्री. कुछ कुछ जो है उसी से जो कुछ हमें नॉलेज ज्ञान मिलती है वो बहुत है. तो पहले
जमाने वो सब संस्कृत में था और जो भी लोकल रीजनल लैंग्वेजेस में था, तो पहले का स्टूडेंट सारे जो वर्नाकुलर लैंग्वेज है रेस्पेक्टिव किंगडम्स का जो भी वर्नाकुलर लैंग्वेज था उसमें पारगति थे हर स्टूडेंट, और संस्कृत में वो तो मस्ट ही था, तो मस्ट था वो संस्कृत लैंग्वेज सीखना। तो इसीलिए क्या था को हमारा रूट सिविलाइजेशन सिविलाइजेशनल आइडेंटिटी हमारा रूट सब कुछ हम पूरा जिंदा रखा करते थे। लेकिन आज के सिस्टम में जो मॉडर्न एजुकेशन सिस्टम है, जो ब्रिटिश लोग वो एजुकेशनल सिस्टम पॉलिसी उन लोगों ने तो इंट्रोड्यूस करके चले गए, द ब्रिटिश वर गन बट दे हैव लेफ्ट देयर लेगेसी बिहाइंड एंड वी आर कंटिन्यूइंग विद दैट लेगेसी। तो चलो ये है कि अंग्रेजी इट्स अ ग्लोबल लैंग्वेज, सो इसको सीखना चाहिए, कोई बात नहीं, इसका मीडियम भी होना चाहिए, लेकिन वी शुड नॉट फॉरगेट संस्कृत और जो भी रेस्पेक्टिव रीजन्स का लोकल लैंग्वेजेस वर्नाकुलर लैंग्वेजेस वो भी इक्वली इंपॉर्टेंस देना जाना चाहिए, क्योंकि उसी से हमें अपना रूट्स जो है हमारा अपना नॉलेज का जो धरोहर है उसके उसके बारे में पता चलेगा। इसीलिए वो जो हमें पढ़ाए वो सब संस्कृत और वर्नाकुलर लैंग्वेज नहीं पता, इसीलिए हमें वी नीडेड टू डिपेंड ओनली ऑन व्हाट इज टॉक टू अस, व्हाट हैज बीन टॉक टू अस सिंस द लास्ट मेनी डिकेड्स। एक्चुअली अभी धीरे धीरे द वे इंडियन इकोनॉमिक पावर इज ग्रोइंग, एक स्टडी पब्लिश हुआ है कि लैंग्वेज डायरेक्टली अफेक्ट योर थॉट प्रोसेस पूरा का पूरा। सो जब आप इंग्लिश भाषा में बात करते हैं आपकी रिलेशनशिप्स वीक होती हैं सारी की सारी, माँ के साथ, बहन के साथ, पिता के साथ, माता के साथ, सबके साथ। व्हेन यू स्पीक इंग्लिश लैंग्वेज ऑल योर पर्सनल रिलेशनशिप्स गेट डिस्ट्रॉयड। लेकिन जब आप किसी भी और भाषा में बात करें अदर देन इंग्लिश और एनी यूरोपियन भाषा, जैसे भारत में तो बहुत सारी देवनागरी लिपि में है और संस्कृत बेस्ड भाषाएं ज्यादा, तो उसमें आत्मीयता ज्यादा है, क्लोजनेस ज्यादा है, एंड देन यू सी दैट अफेक्टिंग योर फैमिली रिलेशंस आल्सो। इसलिए आप देखेंगे कि भारतीय टीवी सीरियल्स चाहे कैसे भी हो टीवी सीरियल्स, लेकिन जब हिंदी में या लोकल लैंग्वेजेस में बनते हैं वहां पे पीपल कैन रिलेट मोर, और लेकिन अगर इंग्लिश में होंगे तो रिलेट नहीं कर पाएंगे क्योंकि वहाँ रिलेशनशिप क्लोजनेस वाला है, मतलब एक बंद है। मैं तो इतने सालों से अमेरिका में रहता हूँ तो मुझे मालूम है कि इनका फैमिली रिलेशनशिप्स आर टोटली ब्रोकन, यू नो, और एक कोल्डनेस आ जाती है बच्चों में और पिता में और जब भाषा से बात करते हैं उस भाषा में, तो थॉट प्रोसेस भी उससे काफी इफेक्ट होता है लैंग्वेज से। और लिखने का लिपि, जैसे हमारा देवनागरी इज द मोस्ट साइंटिफिक राइटिंग स्क्रिप्ट एवर। इनफैक्ट मैंने बहुत सारे अमेरिकन यूनिवर्सिटीज को बोला कि आप इंग्लिश भी देवनागरी में लिखिए सो दैट देयर इज नो प्रॉब्लम ऑफ एक्सेंट। सो जैसे अमेरिकन एक्सेंट डिफरेंट है तो अमेरिकन कैनेडियंस का मजाक उड़ाते हैं, फिर अमेरिकन उड़ाते हैं मजाक ब्रिटिश का। एक कॉमन जोक है, मैंने अमेरिकन फील्स कॉन्स्टिपेटेड ही साउंड्स ब्रिटिश, तो एक मजाक बनाते हैं। तो इट्स दिस गोज ऑन, एक्सेंट बेस्ड हो जाता है उसके बाद। और कभी कभी मैं देखता हूँ भारत के भी लोगों को बोलता हूँ, बड़े दे फील प्राउड ऑफ बीइंग एन अमेरिकन एक्सेंट। मैं इतने सालों से रह रहा हूँ, मेरा एक्सेंट नहीं है, अमेरिकन एक्सेंट नहीं है, जबकि हो सकता था बड़ी आसानी से अगर मैं चाहूँ तो। अच्छा, एक क्वेश्चन आता है यहाँ पे और इसका हिंदी में जवाब दीजिएगा। पहले मैं दर्शकों को मैप दिखाता हूँ एक एक, क्योंकि दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट मैप टू सी। और इस मैप में आपको दिखेगा कि चाइना कितना छोटा सा जगह है। जैसे नालंदा आपको दिख रही है, ये लासा दिख रहा है, तो ये जो बॉर्डर है पूरा सिचुआन से इस तरफ एक्चुअली उतना भी नहीं था। ये बीजिंग पे लाइन बाउंड्री वॉल बनाई गई थी ताकि यहाँ के लोग उधर ना जाए, तो चीन इससे भी नीचे है। तो चीन का एरिया सिर्फ इतना ही आता है, अनशुई, हुबेई, हुनान, जांगशी, फुजियान, यही सिर्फ चीन है और कुछ है नहीं चीन, सब ऑक्यूपाइड टेरिटरी है। इसके नीचे खमेर राजाओं का रूल चलता था, यहाँ से इसको जो काट के इन्होंने बना दिया इंडो चीन, अब चाइना पहले बोलते थे वर्ल्ड वॉर वन में, वर्ल्ड वॉर टू में। तो बहुत ही छोटा एरिया है चाइना का। तो ह्वेनसांग किस एरिया में आया है इस जगह से, आपका क्या रिसर्च बोला मनुष्य जी? जी, वो रिसर्च में तो वो चाइना का ही जिक्र किया जाता है, बहुत ज्यादा डिटेल में वो लिखा नहीं है। हाँ। लेकिन उस समय चाइनीज क्लासिक्स, हाँ, जैसे जितना उनका टेरिटरी है फिलहाल, हाँ, जो भी टेरिटरी है पहले के कंपैरिजन में अभी पहले कम था, अभी ज्यादा है,
जिधे बहुत सारे पार्ट ऑफ टेरिटरी ऑक्यूपाइड कर रखा है। हाँ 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 Like लेकिन उस समय चाइना उस समय चाइना का लेकिन बैड नेम नहीं था। देयर इक्वली इन लोगों का जो क्लासिक्स है, इन लोगों का जो मार्शल आर्ट है, इन लोगों का जो भी लिटरेचर है, सो जो भी है, ये लोग उसके लिए बहुत प्रसिद्ध थे, इवन इन इंडिया ऑल्सो। जैसे कि एक एग्जांपल भास्कर वर्मन के जरिए, तो उनका चाइनीज क्लासिक्स वो लोग संस्कृत में ट्रांसलेट करके यहाँ लाए गए थे। इवन जब सिवनसन गए थे तो वो कई सारे कार्ड, कई सारे मतलब कैरावंस भर के लेके गए थे संस्कृत वाला टेक्स्ट वहां, जो हमारे नालंदा यूनिवर्सिटी का रिकॉर्ड्स और जो भी आज के दिन में जो भी हम लोग बातें करते हैं, ज्यादातर रिकॉर्ड से चाइनीज रिकॉर्ड से ही मिलती है। क्योंकि उनके जो भारत विजिट करके जो भी उनका अनुभव रहा है, उनका एक्सपीरियंस रहा है, और उनके आंखों देखी जो भी हिस्टोरिकल रिकॉर्ड्स, देयर विजिट्स टू वेरियस पार्ट्स ऑफ द कंट्री जो भी था, फॉर एग्जाम्पल मथुरा में भी आए हुए थे, तो मथुरा में उस समय कौन कौन से राजा, क्या क्या मोन्यूमेंट्स मिला करते थे ड्यूरिंग फाहियंस विजिट, ड्यूरिंग हिवनसांग विजिट। तो ये लोग पूरे भारत के कोने कोने में जाके ये लोग विजिट करके इनका पूरा डॉक्यूमेंट करके ले गए हिस्ट्री। तो हमारा बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स जलाए गए, तो उसके वजह से हमें कुछ बहुत सारे उस समय का नहीं मिलता, लेकिन चाइनीज रिकॉर्ड्स के जरिए हमें वो सब मिलता है। तो उस दौरान जैसे कहा कि हमारा जो भी मार्शल आर्ट है वो बहुत प्रसिद्ध था, ठीक उसी तरह चाइना का भी जो भी उनका समुराई और जो भी इन लोगों का फाइटिंग स्टाइल और जो भी इन लोगों का जो राज्य चलाने का सिस्टम था वो सब बढ़िया था। तो ओनली जब जब कम्युनिज्म ने हिट किया उसके बाद से चाइना बहुत ही बैड रिकॉर्ड्स में आने लग गए, जो इन लोगों ने मास जेनोसाइड किया। जो मैंने जो मेरी जो पुस्तक में द ओरिजिनल एटलस में जब मैंने रिसर्च किया तो पूरे चीन में सब जगह हिंदू और बुद्धिस्ट पहले थे, उसके पहले से थे। हाँ हिंदू और बुद्धिस्ट मंदिर थे और हिंदू मंदिरों के ऊपर ही बुद्धिस्ट मंदिर बनाए गए थे। जहां जहां हिंदू मंदिर थे उनके ऊपर ही बुद्धिस्ट मंदिर बनाए गए थे चीन में। तो महादेव की पूजा जैसे पुराणों में देखते हैं तो ये भद्राश्व वर्ष आता है और वहां पे शिव जी की पूजा बहुत होती है ईस्ट में, मेरू के ईस्ट में, मंगोलिया में टेंगरिज्म चलता है, ये सब आज भी चल रहा है। और टेंगरीज हिंदूज है वहाँ, टेंगरी हिंदूज है और अभी भी उसको भी वो टेंगरी खान टेंगरी बोलते हैं, खान टेंगरी बोलते हैं। जो गणेश माउंट ब्रोमो, माउंट ब्रोमो जो है वो ब्रह्मा के नाम से ब्रोमो है, तो ब्रह्मा जी को भी मानते थे। ऑल द पेंथियन ऑफ जो भी हमारा हिंदू डीटीज है, ये एक्चुअली होल ऑफ एशिया, इवन बियॉन्ड एशिया, आप ये हर जगह ये जो सनातन डीटीज का रेमनेंट्स, जो भी कार्विंग्स वगैरह या इंस्क्रिप्शंस हो, चाहे वो आप लिटरेचर में रिकॉर्ड्स हो, तो वो सब मिलती है। जैसे आपने कहा चाइना में भी बहुत मिलती है, जापान में भी मिलता है। हाँ चाइना में तो पूरा रिकॉर्ड है, पूरा एक्चुअली चाइना जी, में हमारे पुराणों में बहुत रिकॉर्ड्स है पूरे चीन एरिया का। और जी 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 महाभारत काल से, अभी से नहीं है, पुराना है। खमेर के राजा, जैसे ये चीन का जो मैप जो दिख रहा है दर्शकों को, जो मैंने येलो पॉइंट बनाया ऊपर, और मैं थोड़ा सा जूम आउट करूंगा सो यू कैन गेट ए बेटर आइडिया। तो ये चीन बहुत ही छोटा राष्ट्र है, मेरा अगर येलो कर्सर आप देखेंगे बस इतना ही था चीन इस समय, सिर्फ इतना ही चीन है। और इसके नीचे का सारा एरिया जो है वो उसको भारतवर्ष ही बोलते थे समुद्र तक, मतलब हस्तिनापुर से अगर स्ट्रेट लाइन लेके जाएंगे तो यहाँ तक भारतवर्ष ही माना जाता था, इसको हिमालय के नीचे ही माना जाता था। तो और यहाँ पे हिमालय खत्म होता है, लिटरली यहाँ पे हिमालय खत्म होता है, लेकिन लोग बोलते हैं ये जो पहाड़ है वो भी हिमालय का ही एक्सटेंशन है पूरा नीचे तक। और यहाँ पे ऐसा मतलब पुराने मैप्स के देखें, अभी ब्रिटिश मैप्स थोड़ा अलग है लेकिन पुराने मैप्स से देखें तो ये होगा। और ये पूरा जो वियतनाम के जो हनोई है, इनका जो लड़ाई चलती है, ये पूरा इस एरिया में पूरा का पूरा वियतनाम में खमेर राजाओं का शासन है, जांगसी तक है, जांगसी हुनान शुजो। और आपने एक समुराई की बात करी, तो चाइनीज ओल्ड रिकॉर्ड्स दे ऑलवेज से कि उनके पास जो मार्शल आर्ट्स है वो बोधिसत्व से आए हैं। बोधिसत्व मतलब जो बोधिसत्व उनके लिए है, जनरली जो स्कंद के बारे में विषय में बात करते हैं, द शिवा सन, तो उनको भी, क्योंकि वो लोग बुद्ध ने क्या किया कि सारे हिंदू डेटीज को एक बुद्ध मान लिया। तो कृष्ण का भी नाम है अभी तक, अभी कतलेश्वर, अभी तो कलेश्वर, वो कृष्ण का भी नाम उनके, तो वो जो हिंदुओं में नाम है उसके एक पैरल नाम बुद्धिज्म में है, पैरल नाम है। तो ये सब तो हम लोग को दिखता ही है ऑलरेडी।
तो इसमें इस बुक में जब आपने बहुत ही सुंदर तरीके से बताया किस तरह लड़ाई हुई दोनों राजाओं के बीच में ह्वेनसांग के, तो डू यू हैव ए डेटा, जैसे कि ह्वेनसांग के मैं ओरिजिन को बहुत सालों से ढूंढ रहा हूँ कहाँ से आता है, तो जनरली एंड आई मे बी टोटली रॉन्ग हियर एंड पीपल हु आर कमेंटिंग ऑन द वीडियोस कैन कमेंट ऑन इट, जनरली ह्वेनसांग का जन्म इस एरिया में हुआ है, शंघाई के पास में इस एरिया में हुआ है जनरली, और वो यहां से वो ग्रेट वॉल ऑफ चाइना भी जाता है, फिर उसके बाद से नीचे आता है, बट इस एरिया में उसका जन्म हुआ है शंघाई के पास में, तो वहां पे भी आपको मंदिर मिलेंगे। और लासा में देयर इज अ म्यूजियम ऑफ ह्वेनसांग, जबकि वो तो भारत का ही पार्ट है, तिब्बत भारत का पार्ट है, तो तिब्बत हटा देंगे तो चाइना कुछ बचा ही नहीं, तो मतलब तिब्बत को हम लोगों को ऐसी लाइन खींचनी पड़ेगी मेरे एरो से और मंगोलिया को कवर करते हुए, तो चीन तो बहुत छोटा सा प्रांत बचा, छोटा सा, शायद फ्यूचर में भी इतना ही बड़ा हो जाएगा बिकॉज ऑफ कम्युनिस्ट पार्टी। अच्छा मुझे एक चीज में, जो हिवन सांग का और एक नाम है संस्कृत में मोक्ष देवा। अच्छा हाँ, तो उनको उस नाम से ज्यादा जाने जाते हैं। एक्चुअली बुद्धिज्म को तो जैसे आज के दिन में, क्योंकि बुद्धिज्म और हिंदुइज्म में ज्यादातर ये है कि नॉन वायलेंस के ऊपर बहुत ज्यादा फोकस किए हुए थे बुद्धिज्म में, और वैसे जो दशावतार ट्रेडिशन है हिंदुइज्म में अभी भी मेजोरिटी ऑफ द हिंदूज कंसिडर बुद्ध एज ए अवतार ऑफ विष्णु ओनली, तो बहुत सारे आप जैसे हम एंशियंट टेम्पल्स विजिट करते हैं ऑल अक्रॉस द कंट्री, सिंस द लास्ट 17 इयर्स वी हैव बीन विजिटिंग ऑल ऑफ दिस एंशियंट साइट्स अक्रॉस द कंट्री, एंशियंट टेम्पल्स स्पेशली, तो बहुत सारे टेम्पल कार्विंग्स में जहां भी दशावतार का वर्णन है इन कार्विंग्स, वहां बुद्ध का भी कार्विंग है जरूर। तो ये अनकाउंटेबल टेम्पल्स, तो बाद में इसको और आज के दिन में ये बहुत ज्यादा डाइवर्सिफिकेशन होते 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 आप बिल्कुल ये पूरा सेपरेट मानते हैं। इवन जैनिज्म भी बहुत सारे आज भी जैनाज वो दे कंसिडर देमसेल्व्स टू बी पार्ट ऑफ द सनातन धर्म ओनली फ्रॉम द सेम ट्रेडिशन, तो बुद्धिज्म भी जैसे माने जाते हैं तो इसी तरह सेम ट्रेडिशन से आते हैं। तो इस तरह की एक डिबेट भी क्रिएट किया जाता है कि मुसलमान लोग, फॉर एग्जांपल द इस्लामिक इन्वेडर्स, दे डिड नॉट डिस्ट्रॉय ओनली हिंदू टेंपल्स, दे आल्सो डिस्ट्रॉयड जैन श्राइन्स, बुद्धिस्ट श्राइन्स, जबकि एक बहुत ज्यादा फॉल्स नैरेटिव स्प्रेड किया गया थ्रू मार्क्सिस्ट हिस्टोरियंस की बुद्धिस्ट जो श्राइन है हिंदुओं ने ध्वंस किया, जबकि ऐसा कोई रिकॉर्ड है ही नहीं कि हिंदुओं ने ध्वंस किया, ये तो इस्लामिक इन्वेडर्स ने ध्वंस किया है। फॉर एग्जाम्पल ज्यादातर जो भी यूनिवर्सिटीज हुआ करते थे, जैसे फॉर एग्जाम्पल नालंदा यूनिवर्सिटी, वहां नालंदा यूनिवर्सिटी में जो भी एक्सकर्वेशन हुआ है वहां हिंदू टेम्पल्स भी पाए गए हैं, वहां महिषासुर मर्दिनी, शिवा, स्कंद, कार्तिकेया, जो पैंथियन ऑफ हिंदू डीटीज का मूर्तियां भी पाए गए बिसाइड्स द स्तूपास एंड द जो भी बुद्धिज्म के साइंस है इंक्लूडिंग जैना रेमनेंट्स, तो ये सब एक ही जगह में सब एक साथ फ्लावरीज हुआ करते थे। और नालंदा यूनिवर्सिटी में सिर्फ बुद्धिस्ट स्टडीज के लिए फेमस नहीं हुआ करते थे, ये सारा जो भी हमारा हिंदू फिलोसफी है इंक्लूडिंग लॉजिक, मैथमेटिक्स, जो भी वेदास, ये सब भी पढ़ाए जाते थे वहां नालंदा यूनिवर्सिटी में। तो ये बुरा एक गलत नैरेटिव चलाया गया कि जो विहाराज है, मोनेस्ट्रीज है, वहां सिर्फ बुद्धिज्म की स्टडीज ही पढ़ाए गए हैं, ये भी पूरा गलत है। तो ये सारे जो सनातन सेक्ट्स है वह एक साथ पढ़ाए गए, तो वहां बुद्धिज्म के भी रिलिक्स है, हिंदुइज्म का भी रिलिक्स है और जैनिज्म का भी रिलिक्स है, नॉट ओनली इन नालंदा बट ऑल्सो इन अक्रॉस अदर यूनिवर्सिटीज ऑल्सो दे आर कंसिडर टर्म्ड विहारास। तो इवन जब फॉर एग्जाम्पल वन ह्वेनसांग से पहले फाहियन आया था, वो अराउंड द फोर्थ सेंचुरी 300 समथिंग, एग्जैक्ट डेट तो याद नहीं है, फोर्थ सेंचुरी सीई में आए हुए थे, तो इनके हिसाब से भी जब जो भी यूनिवर्सिटीज, काफी सारी यूनिवर्सिटीज तब भी बहुत प्रचलित फ्लाउरिशिंग हुआ करते थे, स्टूडेंट्स फ्रॉम अक्रॉस द वर्ल्ड दे केम एंड स्टडीड हियर, और ये लोग बोथ फाहियन एंड ह्वेनसांग कई सारे जगहों पे गए जहां जहां बुद्धिज्म का प्रचार ज्यादा था। इवन जैसे कि अभी कहते हैं कि मथुरा के बारे में जब बात करते हैं कि वो कहते हैं कि मथुरा में सब बुद्धिज्म का ही फ्लावरिशिंग था, हिंदुइज्म बाद में आया था, ऐसा कोई बात नहीं है, सब इक्वली फ्लावरिश हुआ करते थे। तो देयर आर रेमनेंट्स ऑफ बुद्ध
फिर माउंड्स में स्तूपस पाए गए और इवन जो भी हिंदू डीटीज का वो भी 2000 प्लस इयर्स ओल्ड का सब रिलिक्स पाए जाते हैं। तो ये जो गलत नैरेटिव है वो नैरेटिव भी डिबंक करना बहुत जरूरी है। सत्तोलॉजी चैनल में इस तरह का आप लोग डिस्कशंस और कीजिए, जहां ये जो बुद्धिज्म जैनिज्म और हिंदुज्म के बीच में जो भी इतना डिविजन लाने की कोशिश किया जा रहा है, स्पेशली बिटवीन हिंदुज्म एंड बुद्धिज्म। व्हाई डोंट यू टेक अप द टॉपिक फॉर अस, आप लीजिए टॉपिक वाला। तो इस जो और भी है, आई विल इंट्रोड्यूस यू टू फ्यू मोर स्कॉलर्स हु आर ऑलरेडी वेल वर्स्ड इन दिस टॉपिक, वो भी आके बात करेंगे, मैं भी कर लूंगा। प्लीज प्लीज। तो अच्छा, दर्शकों को बोल दूं, चेक आउट मनोशी सिन्हा ऑन Amazon, Flipkart एंड मेनी अदर प्लेसेस, उनकी बुक्स अवेलेबल है एंड शी हैज रिटन मल्टीपल बुक्स। लास्ट टाइम शी हैड कम ऑन अवर शो फॉर Saffron Swords पार्ट 1 पार्ट 2 और उनकी ईयरली पुस्तक भी, उसके बीच में भी आपकी काफी पुस्तकें रिलीज हुई है ना? मेनली यही एकॉज ऑफ द एंशिएंट्स, अभी और बुक्स आ रही है। अरे so do search it out and do get that books for you, because this is an interesting thing to keep on in your library. And the one good thing about Manushi Sinha ji is that she has collected stories of valor of different kings which were unknown in India. Very few authors in India have done that work. क्योंकि आप लोग सावरकर को जानते हैं, महात्मा मतलब जो जितने भी जो है इनको आप जानते हैं, लेकिन you don't know many of the hidden heroes. उनके बारे में इन्होंने बहुत सारी स्टोरीज लिखी हैं, दुर्गावती, बहुत सारे महारानियों की स्टोरीज हैं। तो डू चेक दैट आउट, बिकॉज दीज स्टोरीज आर वर्थ टेलिंग टू योर ओन चिल्ड्रन आल्सो। सो दैट इज माय अपील टू ऑल ऑफ यू। अच्छा, एक मुझे लास्ट क्वेश्चन का जवाब दीजिए कि व्हेन वी टॉक टू वेस्टर्न स्कॉलर्स, व्हाई शुड इंडियंस इवन रीड बुक्स ऑफ एनी यूरोपियन स्कॉलर्स? क्या भारतीय लोग किसी यूरोपियन स्कॉलर्स की बुक्स रीड करना चाहिए? मेरे हिसाब से तो नहीं करना चाहिए। आई एम वेरी ओपन ऑन दैट। नहीं, मैं एक कॉन्टेक्स्ट पे हाँ, वो है नॉट ऑन फिलोसफी एंड ऑल, बट कुछ कुछ जो भी पर्शियन हिस्टोरियंस का लिखा हुआ है अरबिक में, जो भी लिखा हुआ है उसका सही ट्रांसलेशन बहुत सारे वेस्टर्न स्कॉलर्स ने किया हुआ है। उस तरह का जो ट्रांसलेशन है वो हम पढ़ सकते हैं, नॉट आवर बुक्स ट्रांसलेटेड बाई देम। हमारा अपना जो भी जितना भी एंशियंट टेक्स्ट है, हमारे खुद के ही बहुत सारे स्कॉलर्स हैं जिन्होंने ट्रांसलेट कर चुके हैं वो है। लेकिन हाँ, जो आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया जो अलेक्जेंडर कनिंगहम ने सेटअप किया है, उसके दौरान अलेक्जेंडर कनिंगहम के अंडर में और भी जो भी ब्रिटिशर्स के जो आर्कियोलॉजिस्ट है उसके अंडर में जितना भी इन लोगों ने एक्सकवेशन किए है और इन लोगों ने जो भी रिपोर्ट्स डॉक्यूमेंट किए है, वो those are मतलब उसको हम लोग नकार नहीं सकते। those are actually treasure house of information about all of this excavated relics of भारतवर्ष। तो उसपे they are were not biased कि ये ऐसा है वैसा है, जैसे इन लोगों ने दिखा वैसे इन लोगों ने document किया है। और उसका क्योंकि हम लोग जैसे on at my personal level हम लोग बहुत सारे archaeological sites visit करते हैं, एंशियंट एंड मेडिवल एरा टेम्पल्स, फोर्ट्स, फोर्ट्रेसेस और भी सारे कि हमारा जितने भी रिसर्च है, जब मेरा जो पर्सनल रिसर्च हम करते हैं वो आई नॉट डिपेंड ओनली ऑन डॉक्यूमेंटल एविडेंस। जो भी लिटरेचर हमारे पास अवेलेबल है, इंक्लूडिंग ओरल हिस्टोरिकल फोकलोर, जो भी लिटरेचर का रेफरेंसेस है उस पर सिर्फ मैं निर्भर नहीं करती हूँ। मैं साइट विजिट पे जाके जो भी मुझे इंस्क्रिप्शन मिलती है, जो भी रेमनेंट्स मिले जाते हैं, जो भी रिकॉर्ड्स मिले जाते हैं, उस रिकॉर्ड्स का जितना भी आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया रिपोर्ट्स में सारे डॉक्यूमेंटेड है, वो सारे इनिशियल जितना भी आर्कियोलॉजिस्ट थे वो सारे वेस्टर्नर्स ही थे ज्यादातर, तो उनके अंडर डॉक्यूमेंट हुए है। फॉर एग्जाम्पल कनिंगहम के अंडर में बहुत सारे ऐसे आर्कियोलॉजिकल साइट्स का डॉक्यूमेंटेशन हुआ है, उसके बाद का भी है और फिर उसके बाद बहुत सारे इंडियंस का है, तो वो सब हम देख सकते हैं। प्लस जैसे मैंने कहा बहुत सारे पर्सन क्रॉनिकल्स है जिसका हमें अरबिक नहीं पता है, तो उसका हम लोग इन्हीं के ऊपर हमें डिपेंड करना पड़ता है फिर उनका ट्रांसलेशन, इंग्लिश ट्रांसलेशन पढ़ने के लिए, क्योंकि हमारा अपना जो इंडियन स्कॉलर्स है, इंडियन स्कॉलर्स में जो इंडियंस बन गए हैं बहुत सारे मुस्लिम स्कॉलर्स भी है, इन लोगों ने भी ट्रांसलेट किया है ऑल ऑफ दिस पर्शियन रिकॉर्ड्स का। इन लोगों ने भी जो भी पर्शियन जो इंडियन मुस्लिम स्कॉलर्स ने जो ट्रांसलेट किया है वो भी बायस नहीं है, दे हैव पुट एज इट इज। तो बहुत सारे हमारे
या इवन वॉरियर एंसेस्टर्स का रिकॉर्ड है वो लोग भी इनके साथ रिकॉर्डेड है जो इन लोगों ने जो ट्रांसलेट किया है। हाँ, जो हमारे महाभारत रामायण हमारा वैशेषिक सूत्र जो हमारा संहिता है वो जब ये सब जो संस्कृत टेक्स्ट है ये वेस्टर्न स्कॉलर्स ट्रांसलेट करने के जब करे तो वो हमें पढ़ना नहीं चाहिए क्योंकि उसका इंटरप्रिटेशन ही बदल देते हैं तो हम खुद उससे डाइवर्ट हो जाएंगे। तो हमारा अपना जो भी स्कॉलर्स है जिन लोगों ने ट्रांसलेट किया है, फॉर एग्जाम्पल सूर्य सिद्धांत का कमेंट्री और पूरा उसका वो हमारा आदि शंकराचार्य जी ने किया है तो उसका बहुत सारे हमें उसका वो मिलता है। तो श्रृंगेरी मठ का जो भी स्कॉलर है इन लोगों ने ट्रांसलेट किया है उसका, तो उसका ट्रांसलेशन आप पढ़िए। तो आप इसका सूर्य सिद्धांत का इंग्लिश वेस्टर्न स्कॉलर्स का ट्रांसलेशन भी है बट हम उस पर निर्भर नहीं होना चाहिए, जो हमारे खुद के स्कॉलर्स ने ट्रांसलेट किया वो देखना चाहिए। तो बस वही दो ऑप्शन है, एक तो आर्कियोलॉजिकल रिकॉर्ड्स का जो सर्वेज है प्लस जो पर्शियन जो क्रॉनिकल्स है उसका ट्रांसलेशन बाय इंग्लिश वेस्टर्न हिस्टोरियंस प्लस जो हमारा इंडियन मुस्लिम स्कॉलर जिन लोगों ने पर्शियन रिकॉर्ड्स का ट्रांसलेट किया वो सब हम देख सकते हैं। वी कैन डिपेंड ऑन दैट, नॉट आवर शास्त्रस, नॉट आवर एपिक्स, नॉट आवर शास्त्रस, वो सब ट्रांसलेशन पे कभी नहीं जाना चाहिए। बिल्कुल, एंड पिंच ऑफ सॉल्ट्स जो अपने आप को इंडोलॉजी वाला भी बोलते हैं बिकॉज मेनी ऑफ देम इंट्रोड्यूस अब्राहमिक थॉट प्रोसेस इन आवर ट्रांसलेशन इन फिलोसफी एंड अदर थिंग्स लाइक योगा, योग, योग इज योग सूत्र, सो लाइक दोस काइंड ऑफ थिंग्स पीपल शुड अवॉइड। और जो भी लाइक इंडिक ऑथर्स तो डेफिनेटली इरफान हबीब और ये सब तो आपको डेफिनेटली अवॉइड करना चाहिए, दे आर द प्लेग्स और जैसे होते हैं वो लोग। एंड देन यू शुड ऑल्सो अवॉइड देवदत्त पटनायक एंड मेनी सिमिलर ऑथर्स, सिमिलर वंस हु आर मिथोलॉजी एक्सपर्ट्स, उनको तो अवॉइड करना ही चाहिए आपको। और इन्होंने बिल्कुल सही बताया कि कहीं कहीं पे एलेक्स कनिंघम तो ब्रिटिश एजेंट था, उसका काम था कि किस तरह वो इंडस जो पाकिस्तान में है सभ्यता को दिखाया जाए कि वो भारत से नहीं है, आर्यन इन्वेजन थ्योरी वाला व्यक्ति था। तो you have to remove that and take the material facts only. Material facts. Archaeological records वाला, हाँ हाँ. सिर्फ archaeological records लीजिए, वहाँ से कुछ और नहीं लीजिए। क्योंकि जो उन्होंने लाहौर से पेशावर के बीच ट्रेन बनाई, वहाँ पे सारे जो हरप्पन मोहनजोदड़ो के जो पत्थर थे जिसपे विष्णु और इनकी पिक्चर्स थी, उनको उन्होंने ट्रेन के नीचे डाल दिया, उसके ऊपर ट्रेन चलती है अभी। तो हुए है उनका बहुत सारे अभी हमारे विदेशों में म्यूजियम्स में हमारे इतने सारे धरोहर के उस कैसे मिलता है, क्योंकि इन लोगों ने स्मगल आउट किया होगा और उसके बाद भी इवन आज के दिन भी वो स्मगल आउट होते हैं। अभी रिसेंटली मैं बस्तर गई हुई थी, वहां 10 days के ट्रिप में ऑन अ रिसर्च ट्रिप, वहां पता चला कि बहुत सारे मूर्तियां है वो सारे ऑलरेडी बहुत सारे मंदिर से वो गायब है, वो सारे मतलब स्मगल हो चुके हैं, स्मगल आउट ऑफ द कंट्री। और ऐसे है वहां के जो आदिवासी वनवासी जो भी है वहां के बहुत लोगों ने अपने वहां प्रिजर्व कर रखा है कि ये चोरी ना हो जाए, तो धरोहर का बचा रखा है उन लोगों ने। और क्या है कि ये तो आपने पॉइंट अच्छा बताया, और बहुत सारे इंडियन पॉलिटिशियंस वर इन्वॉल्व्ड इन स्मगलिंग आल्सो आफ्टर इंडिपेंडेंस। और कुछ तो बहुत बड़ा बिलियन रुपीज का, बहुत बिलियंस ऑफ रुपीज का ट्रेड है ये illegal smuggling of our artifacts. Same thing happened with South America also. और यहाँ तक तो मैंने कुछ शोज में सुना है प्रूफ के साथ कि गांधी परिवार भी उसमें इन्वॉल्व था, ऐसा मैंने सुना है। और मैं जब रोम जाता रहता हूँ, मैं बहुत बार रोम गया हूँ मैं, और कभी कभी जाता रहता हूँ वहाँ पे, मुझे सिटी बहुत अच्छा लगता है क्योंकि वहाँ पे पुराने अपने ऐतिहासिक वहाँ पे बहुत सारे रेमनेंट्स है। वहाँ पे बहुत जगह मैं देखता हूँ वहाँ के जो एंटीक शॉप्स है वहां पे आपको विष्णु की मूर्तियां बहुत मिलती हैं, विष्णु और शिव की मूर्तियां। वो सारी चोरी इंडिया से या तो स्मगल्ड है या वो बाहर से कहीं और से लाई गई है, जैसे यूरोप से, या फिर जो यूरोप में दुर्गा की मूर्ति मिलती है, एक मुझे मेरे घर में एक मूर्ति है उसका एज मुझे पता नहीं है लेकिन वो मैं यूरोप से लेकर आया हूँ और एंटीक शॉप में एक बिक रही थी वो सस्ते में एकदम। लेकिन और कुछ मूर्तियां बहुत ही एक्सपेंसिव बिकती हैं जो बड़ी बड़ी हैं, पर्सनल लोगों के घरों में लगी हुई है, जैसे कि एक फ्रांस में चैटो है जहाँ पे बाहर शिवजी की बहुत पुरानी प्रतिमा लगी हुई है, करीब 1200 से 1300 साल पुरानी। और कुछ लोग अगर इंटरेस्टेड हो तो लॉस एंजलिस के मेट्रोपॉलिटन म्यूजियम में, अभी एरिक गार्सेटी भारत का एम्बेसडर है, वो पहले मेयर था वहां का लॉस एंजलिस का, तो वो मेट्रोपॉलिटन म्यूजियम में 1200 साल पुरानी विष्णु की मूर्ति है, उसको भारतीय गवर्नमेंट को वापस जरूर लेकर आना चाहिए। तो ये इस तरह के बहुत सारे आर्टिफैक्ट्स हैं
विच यू कैन सी. हम लोग काफी डाइग्रेस हो गए आपकी बुक से, लेकिन आई वुड लाइक टू रिमाइंड द व्यूअर्स गेट दिस बुक ऑल्सो इकोज ऑफ द एंशिएंट्स. और देखिए इस बुक को पढ़िए. और मैंने 10th चैप्टर हमने से डिस्कस किया है, उसको ओनली 2 पेजेस. 2 पेजेस 10th चैप्टर का पूरा डिस्कशन नहीं हुआ, थोड़ा सा ही हुआ बस. ओनली 2 पेजेस, सिर्फ 2 पेज ही किया है हम लोग डिस्कशन. सो देयर इज अ लॉट ऑफ कंटेंट इन द बुक. एंड हाउ मेनी पेजेस इज दैट बुक टोटल? 460 में से सिर्फ 2 पेज ही डिस्कस किया है 45 मिनट के शो में. जस्ट इमेजिन व्हाट इज द कंटेंट ओवर देयर. तो अभी 4 आप कैलकुलेट कर लीजिए, 458 पेजेस आपको पढ़ना बाकी है. सो प्लीज डू रीड दैट बुक एंड लेट मी नो योर फीडबैक. एंड इफ यू वांट टू कनेक्ट विद मनोश्री सिन्हा जी, यू कैन डायरेक्टली कनेक्ट विद हर एंड हर पब्लिशर. आपके पब्लिशर कौन है? सुबू पब्लिकेशन, बिकॉज़ ऑफ द एंशिएंट्स. हां, बिकॉज़ ऑफ द एंशिएंट्स पब्लिश्ड बाय सुबू बुक्स. हां, नीलेशोक जी की बुक्स भी वहां से पब्लिश होती हैं. जी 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 बिल्कुल. सो वेरी वेरी अपकमिंग बुक पब्लिशर आल्सो. यस यस. तो काफी लोग वहां पे जा भी रहे हैं. ऋत्विक सुब्रमणिया, ही इज द पब्लिशर. करेक्ट. सो थैंक यू ऑल वेरी मच. और अभी हमारा लिट फेस्ट होने वाला है, सतोलॉजी लिट फेस्ट इन अगस्त 24-25. इफ यू कैन टॉक टू ऋत्विक एंड इनवाइट हिम टू पब्लिश हिज ऑथर्स बुक्स ऑन आवर लिट फेस्ट, ही इज वेरी वेलकम टू डू दैट. तो जी जी जी, थैंक यू ऑल द व्यूअर्स फॉर वॉचिंग दिस शो. आज आपको बहुत आनंद आया होगा. And thank you, Manoshi Sinha ji, for coming on the show after a very long time, after 1 year or 1.5 years. Yes, yes. On the show back. So good to see you back on the show. Aur kaafi aise content lekar aayi hai so that more people can be aware of your work. Chaliye, thank you very much. Thank you. Namaste and Jai Jagannath. So keep connecting with us. Like, share, subscribe. Dusron ko bataiye. Main hamesha bhul jata hu because my agenda is not commercial. So I always forget. So please like, share, subscribe. Logon ko bata dijiye and then subscribe to the channel. Become our member. Thank you and namaste.